अपनी शक्ल दिखाने से मना किया था ना, तो क्यों आया यहाँ पर? मुझे जरूरत है तुम्हारी। क्यों जरूरत है? नहीं जी सकता तुम्हारे बिना। मेरे साथ चलो, तुम्हें आना होगा। बहुत देर कर दी तुमने। मेरी जिंदगी पूरी तरह बदल चुकी है। मेरी उससे शादी होने वाली है। डीजे